प्रॉब्लम है, गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रहा है। जैसा ही लेफ्ट साइड टर्निंग लेते हैं तो इसमें क्या होता है कि ये गाड़ी स्टार्ट नहीं होता है। तो अभी जो ये वायर कटा हुआ है तो दिखा रहा हूँ, इसमें क्या हो रहा है कि गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रहा है। जैसे ही आप इस वायर को कनेक्ट करेंगे, यहाँ पर ये कॉपर कलर का वायर आता है, जो ब्राउन कलर का कॉफी कलर का आता है, इसको जैसे ही कनेक्ट कीजिए गाड़ी स्टार्ट होना शुरू होगा। अगर आपकी गाड़ियों में भी अगर ऐसा कभी हो रहा है तो आप कुछ भी मत कीजिए, इधर ओपन करके उसके बाद ये वायर कनेक्ट कर दीजिए, जो आपकी इसमें पावर आएगा उसके बाद गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी। तो